दोस्तों हमारे आसपास कई जानवर रहते हैं जो काफी क्यूट होते हैं। तो आज मैं आपको जानवरों की ऐसी हरकतें दिखाऊंगा जिसे देखकर आपकी हंसी छूट जाएगी। कुत्ते कितने समझदार होते हैं आप तो जानते ही हैं। हम उन्हें जो भी सिखाए वो सब करते हैं, लेकिन गलती कुत्तों से भी होती है। अब देखो कैसे बाहर निकलेगा ये। दोस्तों यहाँ घर के मालिक के पैर में चोट लगी हुई है और कुत्ता मालिक की नकल निकाल कर पूरे मजे ले रहा है। और दोस्तों इस कुत्ते को देखकर लग रहा होगा कि इसके दोनों पैर टूट गए हैं, तो गलत। ये कुत्ता सिर्फ ओवर एक्टिंग कर रहा है। कुत्तों के साथ साथ अब इस चूहे को देखिए कैसे मरने की एक्टिंग कर रहा है बिल्ली के सामने। और इस कुत्ते को देखो, इसने एटेक स्कोप लगा लिया है। अब शायद जूम करके कुत्तियां ताड़ रहा है।